बाबू हमें फॉलो का राजा, जो हमको खाएगा उसको आएगा बहुत ज्यादा मौजा। मालिक मेरा अंदर का चीज को क्यों निकल रहा है? समझ गए मालिक, आप अभी जूस बनाएंगे, हम बर्फ और सबको कर देते हैं ठंडा। मालिक ये तो छोटे बच्चे का टट्टी लग रहा है, क्यों डाल दिया? मालिक धीरे से गिलास फट जाएगा। इतना छोटा गिलास में कौन डालता है? वाह मालिक, आपने तो मैंगो का सोडा वाटर जूस बना दिया। ये मालिक गर्मी से राहत मिलेगा।